दोस्तों आज हम आपको पाकिस्तान के कुछ ऐसे फ़नी मतलब यार क्लिप्स दिखाएंगे कि आप भाई हंसी से सही है रो जाओगे। तो यार ये क्लिप ज़रूर देख के जाना, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो बस सबसे पहले ये लड़के दोस्तों फायरिंग में मसरूफ़ हैं। अब इनकी फायरिंग देखें। अरे यार ऐसा ही होता है। दोस्तों इसी तरह आप इन लड़कों को देख लें जो फोटो शूट कर रहे थे और बीच से लड़का आके इनका मज़ा ख़राब कर देता है। ये क्लिप आप देख के जाना। दोस्तों आप सबसे अनोखा दुनिया का डांस भी आपको पाकिस्तान में मिलेगा, तो आप यार ये डांस देखें। अब दोस्तों आप इस लड़के को देख लें जो कि दोस्तों फोटो शूट कराते हुए भैंसों से अपनी टांगे तुड़वा लेते। अब दोस्तों आप इस चाचू के स्टंट ही देख लें जो कि साइकिल पे कैसे बेहतरीन स्टंट मार रहे हैं। हाथ पीछे बंदे में वाह ओके वाह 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 ओ वाह ओ आगे गाड़ी है चाचू। दोस्तों सांप से खेलना कोई मजाक नहीं होता। अब आप इस पाकिस्तानी लड़के को ही देख लें दोस्तों, सांप से खेलते हुए अपनी कमर तुड़वा बैठता है। अब दोस्तों आप एक और बाबा जी का टैलेंट खुद ही देख लें। अब दोस्तों ये लड़का बारिश में नहा रहा हो तो मजे कर रहा हो तो स्लोमो बना रहा हो, तो भाई आप इसका भी स्लोमो देखें। और दोस्तों आज के लिए इतना ही गाइस। अगर यार आपको बिल्कुल भी अच्छी लगी हो यार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यार ऐसे कंटेंट्स ढूंढने में यार टाइम बहुत लग जाता है। तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।